निकल जा मेरे घर से और कुछ कमा कर लाना, खाली हाथ आई तो टांगे तोड़ दूंगा और घर में भी घुसने नहीं दूंगा। चल निकल अब जा। हाँ जा रही हूँ, कुछ कमा कर दिखाऊंगी, खाली हाथ घर नहीं आऊंगी। मुझे बच्चा समझ लिया है क्या? चलो लिफ्ट से चली जाती हूँ, जल्दी पहुँच जाऊंगी नीचे। सबसे पहले मुझे मुंबई जाना पड़ेगा, वहाँ पर एक बिजनेस बहुत चलेगा, पैसा ही पैसा होगा। यार मुंबई तो आ गई, अब काम शुरू कर देती हूँ। चलो और मुझे पैसा देकर जाओ। अरे आज तो अच्छा बिजनेस हो गया, मैं तो पहले ही बोलती थी मुंबई में इससे अच्छा बिजनेस नहीं चलेगा। अब जाती हूँ, चिकन खाऊंगी।